दोस्तों इस डॉगी के गले में एक प्लास्टिक का बोतल फंस जाता है, जिसकी वजह से ये और इसके बच्चे काफी परेशान होते हैं। और जब रेस्क्यू टीम को इसके बारे में पता चलता है, तब ये इस डॉगी को पकड़कर उनके बच्चों के पास लाते हैं और उनकी सिर से यह डब्बा निकाल देते हैं। यहाँ इस बैल के निचले जबड़े में एक टीन का डब्बा फंस जाता है, जिसकी वजह से यह बैल ठीक से खा नहीं पाता। जब रेस्क्यू टीम को इस बैल के बारे में पता चलता है, तो वह यहाँ आकर इस बैल के जबड़े से यह निकाल देती है। इसके बाद ये बैल को आजाद कर देते हैं। यहाँ एक डॉगी कचरे से भरे गंदे पानी में इस कदर फंसा हुआ होता है कि उस बेचारे का सिर्फ सिर बाहर दिखता है। गंदगी की वजह से कोई इसकी मदद नहीं कर रहा होता, लेकिन जब रेस्क्यू टीम को पता चलता है, तो वह रस्सी की सहायता से नीचे जाते हैं और इस डॉगी को पकड़कर बाहर लेकर आते हैं। दोस्तों रेस्क्यू टीम के इन नेक कामों के लिए एक लाइक तो बनता है।